तरीके से कृपा होगी ही। एक बार, अभी कुछ समय पहले की बात है, एक व्यक्ति वृंदावन गया। अब उसने सुना होगा कि आज भी ठाकुर जी का नित्य लीला होती है, महारास होता है, लीला होती रहती है प्रभु की। तो इसने सुना, मैं जाकर देखूं तो सही, पहली बार आया, आभास होता है या नहीं होता है। तो वृंदावन आया, वृंदावन आकर बिहारी जी के दर्शन किए। अभी वृंदावन आकर किसी आश्रम में नहीं रुका, आश्रम में नहीं रुका। इसने रात्रि कहाँ बिताई? यमुना के किनारे पर। अब यमुना के किनारे पर गया, रात्रि का समय था, 12 साढ़े 12 का समय होगा। और जैसे ही उस रज पर कान रखकर सोया, और जैसी रज पर कान रखकर सोया, तो क्या हुआ महाराज, उस रज से इसको राधा नाम की आवाज आने लगी। जैसी कान रखा तो आवाज आने लगी, श्री राधा, श्री राधा, राधा राधा, श्री राधा। जैसे देखा राधा राधा की आवाज, तुरंत नींद खुली, चारों तरफ देखा, कोई नहीं है। डरने लगा कि कोई है नहीं, फिर आवाज कहां से आ रही है। फिर नेत्र बंद किए और फिर जैसे कान लगाकर फिर वैसे लेट गया रज में। जब लेटा तो फिर आवाज आने लगी, श्री राधा, श्री राधा, राधा राधा, श्री राधा, श्री राधा, श्री राधा, रज से कान लगाकर सोया तो फिर राधा राधा की आवाज आने लगी। फिर जागा, फिर चारों तरफ देखा, सामने यमुना जी बह रही है, कोई नहीं है। फिर सोया नहीं, बैठ गया, पूरी रात्रि बैठा रहा। और जैसी प्रातः काल बेला हुई तो यमुना के किनारे पास में एक संत की कुटिया थी। संत की कुटिया में पहुंच गया और संत की कुटिया में जाकर पूछने लगा, महाराज क्या रात्रि में यहाँ कोई कीर्तन हो रहा था? संत बोले, यहाँ तो कोई कीर्तन नहीं हो रहा था। क्यों, क्या बात है? मैं जब यमुना के किनारे पर लेटा तो जैसे मैंने रज से कान लगाया तो मेरे कानों में राधा राधा की आवाज आ रही थी। संत मुस्कुरा पड़े। संत बोले, तू पागल है, तो रज की बात करता है, यहाँ तो वृंदावन का तो कड़ कड़ राधा राधा कहता है, बस सुनने वाला कान हो। बोले, रात में क्यों आवाज आ रही थी? संत बोले, तू अभी भी जाकर सुन ले, जिस भाव से तू लेटा था उस भाव से लेट जा, फिर तुझे आवाज आएगी। दोपहर का समय हो गया, फिर गया यमुना जी के किनारे। दोपहर का समय है, कोई नहीं है यमुना जी पर, फिर लेट गया। और जब फिर लेट कर उसी जगह पर फिर उस कान को रज से लगाया तो फिर आवाज आने लगी, श्री राधा, श्री राधा, राधा राधा, श्री राधा, श्री राधा, श्री राधा, राधा राधा, श्री राधा।
जब फिर इसने कान लगाए तो फिर राधा राधा नाम की आवाज आने लगी। संत बोले तू क्यों भ्रम में पड़ता है, बात मान ले कि आज भी वृंदावन का कण कण राधा राधा कहता है। आज भी वृंदावन के हर एक कोने पर कन्हैया की बंसी सुनाई देती है, लेकिन आज भी बंसी बजती है, सुनाई किसको देती है? जिसके कान अपनी बुराई को प्रसन्नता मानकर स्वीकार करके सुन लेते हैं और